दोस्तों एक दिन की लड़की रेस्टोरेंट पे खाना खा रहा होता है, तभी वहाँ पर एक बंदा आ जाता है जो कि एक जादूगर है। वो लड़की कुछ समझ पाता है, पास में रखा फूल का पत्ता ले जाता है और उसको ग्लास में डाल देता है। ग्लास में डाल के उसको सेक करने लगता है। आखिर में कुछ ऐसा बना देता है जिसे देखने के बाद आपकी आंख फटी फटी रह जाएगी। लेकिन उससे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर दो यार। सब्सक्राइब यार, सभी की मांगे मैं पूरी करता हूँ, मेरी एक ही तो आज मैं भी देखता हूँ दिलेश भाई की बात कितना आदमी मानते हो। दोस्तों थोड़ी समय जाने के बाद वो एक पत्ता को अंडा बना देता है और लड़की को दे देता है। लड़की बहुत ज्यादा घबरा जाता है, एकदम खुश भी हो जाता है। और थोड़ी समय जाने के बाद पास में खड़ा एक बोतल को जादुई बॉल से ले आता है और वो पानी डाल के लड़की को दे देता है। लड़की बहुत ज्यादा खुश हो जाता है।